अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसी हैं आप सब। उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक ठाक हैं। आज की रूटीन आपके साथ शेयर करने लगी हूँ। काफ़ी टाइम बाद मैं व्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ, तो मैंने कहा चले आपके साथ भी शेयर कर लेते हैं। मैं खाना बना रही थी तो वैसे कह रहे थे आज मैं आपको चिकन टिक्का मैं बना के खिलाता हूँ। तो मैंने कहा चलें फिर उनके पास ही हम किचन में चलते हैं। वो लगे हैं किचन में। तो ये चिकन होल पूरा चिकन था और इसके इस तरह कट्स लगा लिए थे। सिर्फ 4 पीसेस करवाए थे इसके। सोया सॉस, सिरका और चिली सॉस ये इसमें ऐड की थी, थोड़ा थोड़ा, बहुत ज़्यादा नहीं, मतलब कम मिकदार में। और ये टाटरी पाउडर इसमें तकरीबन हाफ़ टी स्पून के करीब। और शान मसाला इसमें पूरा पैकेट नहीं डाला, हाफ़। घर के मसाले इसमें जो स्पेसिफ़िक मसाला जात हमारे होते हैं, नमक, मिर्च, हल्दी नहीं डालनी, चिली फ्लेक्स हो गई, सूखा धनिया, ज़ीरा ये, और साथ अदरक लहसुन का पेस्ट लगा के तकरीबन कोशिश करें या इसको पूरी रात के लिए इसको मैरिनेट करें, वो ज़्यादा ठीक है। या ज़्यादा से ज़्यादा 5 से 6 घंटे तो लाज़मी लगा रहे। तो इसको लगा के रख दिया था। एक तरफ मैंने कढ़ी, काफ़ी कुछ दिन पहले मैंने कढ़ी बनाई थी और मैं ज़्यादा बन गई तो उसको मैं फ्रीज़ कर देती हूँ बग़ैर पकौड़ों के। और मैंने निकाली थी। एक तरफ मैं कढ़ी को गर्म कर रही थी और एक तरफ मैंने ना फ्रेश पकौड़े बना लिए थे। अब इसको मैंने भी तड़का लगाना है। इसमें साथ साथ मैं पकौड़े डालती रही हूँ। और एक तरफ मैंने इनके चिकन टिक्का के साथ ज़ीरा राइस बना लिए थे, सिंपल। कुछ नहीं डालना, सिर्फ थोड़ा प्याज को थोड़ा सा ब्राउन करके और आम छोटे मसाले डालने स्पेसिफिक जो हमारे मसाला जाता है, और ज़ीरा। और ये हमारे चावल मैंने दम पे लगा दिए थे। इस तरफ वैसे सब सीखों में इसको परो रहे हैं। इसको अब हम चिकन को इसमें इस तरह सीखों पे लगा रहे हैं। और तंदूर है हमारे पास, जो आजकल ना मार्केट में आया हुआ है तंदूर, रेडीमेड ना बने हुए। तो उसमें अब ऐसे नहीं लगाना है। मैं आपको वो भी दिखा देती हूँ। ये देखिए इसकी सीखों पे लगा दिया ये इस तरह। ये देखिए ये रहा तंदूर। ये है गैस पे चलता है। ये बहुत अच्छा है, मतलब बहुत अच्छी, जो खासकर वो छोटी तिक्का बोटी होती है ना, वो तो बहुत अच्छे बन जाती है। इस पे इसको थोड़ा सा टाइम लगा क्योंकि ये पीसीस थे बड़े, तो काफ़ी टाइम इसने लगा। तो ये ले जी हमारी ज़ीरा राइस और साथ ये हमारा चिकन टिक्का रेडी हो गया। बहुत अच्छा बना था। उम्मीद है आपको मेरा छोटा सा व्लॉग पसंद आएगा। अल्लाह हाफ़िज़।